लूज जो लोअर बैक में प्रॉब्लम थी, नमनेस होता और था। कर था, लंबर लोडोसिस था ना, बैंड थी बैक। तो कहाँ कहाँ दिखाया आपने? मैंने फिजियोथेरेपी भी की थी। अच्छा। और डॉक्टर फिर आपका रेफरेंस हमें मिला, 50% फ़र्क है इससे। चलिए, तो रिलीफ मिला है आपको? यस। और कैसा लगा ट्रीटमेंट आपको? ये ट्रीटमेंट अच्छा लगा, कोई अच्छा। साइड इफ़ेक्ट्स तो है नहीं इसके। और किसी को आप कुछ बोलना चाहेंगे? बस जिनको भी ये तकलीफ़ है, एक बार ये ट्रीटमेंट ट्राई करें। ज़्यादा हाय फ्रेंड, दिस इज़ डॉक्टर निमैसी और ये हमारे पेशेंट हैं जिनको लंबर लोडोसिस का प्रॉब्लम था। वर्टिकल अलाइनमेंट सेट करेंगे। सबसे पहले सर्वाइकल लूज, वर्टिबल डिकम्प्रेशन। अब रोटेट चाहिए, हाथ नीचे कर लीजिए। वर्टिब्रा को वोकलाइज करेंगे। स्ट्रेट रखिए, एक मिनट इसको नीचे है ना, लूज, रिलैक्स, लूज, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए। ऐसा ही जॉइंट को शिफ्ट करेंगे प्लीज़। लूज, हाफ हैंड लीजिए, कर्व लीजिए, बॉडी लूज, लंबर को एडजस्ट करेंगे, लूज, वापस बॉडी लूज, बॉडी रिलैक्स, ऊपर से होल्ड कर लीजिएगा।
थोड़ा सा ऊपर नहीं मैनिपुलेशन करेंगे। लूज आप खड़े हो जाइए। अब शोल्डर जॉइंट को लूज हाय फ्रेंड, दिस इज़ डॉक्टर विनय मैसी और ये हमारे पेशेंट है। सर आपका नाम बता दीजिए। आनंद मेहता। अच्छा, क्या प्रॉब्लम थी आपके? जो लोअर बैक में प्रॉब्लम थी, नमनेस होता और था। कर्व था, लंबर लोडोसिस था ना, बैंड थी बैक। तो कहाँ कहाँ दिखाया आपने? मैंने फिजियोथेरेपी भी की थी। अच्छा। और डॉक्टर फिर आपका रेफरेंस हमें मिला अच्छा। हमारे फ्रेंड ओम जी से। अच्छा अच्छा। और आज आई थिंक 5th या 6th सिटिंग है, उसमें फ़र्क है। चलिए, तो रिलीफ मिला आपको? यस। और कैसा लगा ट्रीटमेंट आपको? ये ट्रीटमेंट अच्छा लगा। अच्छा। साइड इफ़ेक्ट्स तो है नहीं इसके। और किसी को आप कुछ बोलना चाहेंगे? बस जिनको भी ये तकलीफ है, एक बार ये ट्रीटमेंट ट्राई करें। ज़्यादा मैं बहुत सारू है। चलिए।